स्टोरी टाइम नन्ना अली अपने अबू के साथ एक खूबसूरत गांव में रहता था जहां सब्स खेत ऊंचे दरख्त और खूबसूरत जानवर हर तरफ नजर आते थे अली को अपने अबू के साथ खेतों में काम करना बहुत पसंद था एक दिन अली सुबह सवेरे उठा और दौड़ता हुआ बाहर गया इसका पसंदीदा बिक्री का बच्चा गोलो उछलता कूदता इसके पीछे पीछे आया अली ने प्यार से इसके सर पर हाथ फेरा और बोला गोलो आज हम अबू के साथ खेतों में जाएंगे अबू हल चला रहे थे और अली उनके पास जाकर बोला अबू मैं भी मदद करूं अबू मुस्कराये और बोले जरूर बेटा मगर पहले हमें जानवरों को खाना खिलाना है अली दौड़कर मुर्गियों के दाना डालने लगा गाय के लिए पानी भरा और गोलो को नर्म घास दी जानवर खुशी से खाने लगे जैसे अली का शुक्रिया अदा कर रहे हूँ फिर वो अबू के साथ खेत में बीज बोने लगा अबू ने समझाया बेटा जमीन में प्यार से बीज डालें फिर पानी दें और सब्र करें तब जाकर फसल अल्फागती है अली ने गौर से सुना और बोला जैसे उम्मी कहती हैं कि मेहनत और सब्र का फल मीठा होता है अबू हंस पड़े बिल्कुल बेटा दिन ढलने लगा तो अली थककर गोलो के पास जा बैठा गोलो ने प्यार से इसके हाथ चाटे जैसे कह रहा हो तुमने आज बहुत अच्छा काम किया चांदनी रात में अली और उसके अबू अपने खेत को देख रहे थे अली ने अबू का हाथ पकड़कर कहा अबू में बड़ा होकर अब जैसा किसान बनूंगा अबू ने अली को गिले लगा लिया और बोले बेटा तुम्हारी मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी